हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल क्रिएटर में। गाइस आज का जो वीडियो बहुत धमाकेदार होगा क्योंकि यहाँ पे मैं एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ फ्लिपकार्ट से। मुझे मिला है मात्र 400 रुपए, एमआरपी नहीं थी, लेकिन यार ये 5 रुपए फ्लिपकार्ट वालों ने तो एक तो चीज बना दिया कि आपको कैश ऑन डिलीवरी करोगे 5 रुपए आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा देना होगा। तो गाइस ये रहा आपका अनबॉक्सिंग, इसका मैं करूंगा। अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं बोलूंगा, अगर आप लोग भी अगर पटना में रहते हो और अगर आप लोग भी चाहते हो कि आपके घर में वाईफाई कनेक्शन हो, हाँ गाइस वाईफाई कनेक्शन हो, तो आपको नीचे एक कोड मैं दे रहा हूँ, वो कोड आप लोग डालना। मैं एक नंबर दे रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ पटना यूजर वाले के लिए, जो भी पटना से देख रहे वीडियो उन लोगों के लिए मैं एक नंबर दे रहा हूँ, फोन पे करना उसको, और ये कोड आप लोग दोगे उसको तो आपको 1000 रुपए इंस्टॉलेशन वाले जो है वो आपको नहीं लगेगी। हाँ गाइस 1000 रुपए का डिस्काउंट मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ पटना वाले यूजर के। और इसका जो प्लान है वो क्या है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग चेकआउट कर लेना। चलो हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। ये रहा हमारा प्रोडक्ट। अगर आप भी चाहते हो कि आपके पास भी ये प्रोडक्ट हो तो गाइस डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहां से आप लोग इसको बाय कर लेना। हाँ गाइस बाय कर लेना। देखो एमआरपी मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, देखो 400 रुपए मेरे को यहाँ से लिया है, मतलब कि कितना प्रोडक्ट का दाम था वो था 395 रुपीज़। 5 रुपये फ्लिपकार्ट वालों पे केस करना चाहिए, 5-5 रुपये करके ले लेते हैं यार, पता नहीं क्यों इतना ले लेकर तरक्की कर रहे हैं। चलो यार टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, इसको जल्दी से हम लोग ओपन करते हैं। प्रोडक्ट आया आपके सामने ही ओपन कर रहा हूँ। ये देखो यार ये एक ही बार में कट गया। ये रहा है, देखो ये पैकिंग है फ्लिपकार्ट की, मतलब कि लगता है कि खोल के दे देते हैं प्रोडक्ट। गाइस ये रहा हमारा नोवा का हेयर ड्रायर, ठीक है। यहाँ पे और भी मैं इस जल्दी में खोल के आपको दिखा रहा हूँ। तब तक नीचे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना और फॉलो भी कर देना। गाइस ये देखो ये वुई करेंगे, वुई करिएगा तो मज़ा आएगा, ठीक है। ये रहा ये नोवा का, ये आपको बहुत अच्छा बिल्ड क्वालिटी मेरे को लग रहा है, मतलब इस प्राइस रेंज में आपको बहुत अच्छा प्रोडक्ट जो है वो मिल रहा है गाइस। 400 रुपये में कोई ख़राब प्रोडक्ट है नहीं, 6 महीने की वारंटी भी आपको मिल रही है। आपको अगर लेना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग इसको बाय कर लेना। हाँ गाइस बाय कर लेना, नोवा की ये मिलने वाली है। अगर आपको चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से बाय कर लेना। यही था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, फॉलो करना और ऐसे ही वीडियो के लिए फॉलो और सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा, टेक केयर।